السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Once again, to you. Okay. In the last few periods, we have covered the actinides, third chapter from our syllabus. Now we are going to approach a very simple chapter from our syllabus, that is acids and bases. It is very simple chapter as such. So this is our syllabus of paper 10th. We have covered first transition series, chemistry of lanthanides, then chemistry of actinides. You are operating towards acids and bases. So what things are expected from acids and bases? Arrhenius concepts, that is Arrhenius theory of acids and bases. Then Lowry and Bronsted concept. Next, Lux fluid concept. Then solvent system concept and Lewis concept of acids and bases. All concepts, they are very much simple. So come to the generalized things. We are very well aware with the acids and bases. Since 7th standard, you may be studying acids, bases, salts, etc. So let me know the name of few acids which are used in daily to day life or in laboratory. So laboratory ke andar istemal karte hain, ghar mein bhi bahut sare acids, some natural acids istemal karte hain. Yes, that is not difficult. कोई मुश्किल नहीं, आपको मालूम होंगे रोजाना की. Citric acid. जी. Citric acid, lactic acid. Okay, citric acid, lactic acid, very good. Anything more? Okay, citric acid, lactic acid, hydrochloric acid. Okay, butyric acid, which is found in butter. Lactic acid, which is found in milk. Okay. Tartaric acid, very good. Where does you find this tartaric acid? Tartaric acid. कहाँ पर मिलता है आपको tartaric acid? हल्दी. No. Tartaric acid, it is found in tamarind. Imli ke andar milta hai. Okay. Tartaric acid, hydrochloric acid, uske saath mein. Theek hai? Nitric acid. These are the few names of familiar acids. Acetic acid. Acetic acid kahan par milta hai aapko? Vinegar. Haan, vinegar, very good. What do you call vinegar in Urdu? Do you know? No, sir. No, it has got many medical applications as such. It is called a sirka. It is called a sirka in Urdu or in Urdu or Parsi. Hadith ke andar bhi bahut sare zikr milenge sirke ka aapko. Theek hai. To theek hai ye. Aur uske baad bases. बेस के कुछ नाम बता सकेंगे आप? बेस, अल्कली. यस, तौकीर अमान इज आल्सो विद अस, ही इज आल्सो जॉइंड. तौकीर अमान, कैन यू टेल मी द नेम ऑफ यू बेसिस? यस, और ऐसे यस सर, बेसिस के नाम बता पाएंगे आप कुछ? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड.
Okay, hydroxide. Calcium hydroxide, very good. Okay. NaOH, sodium hydroxide, potassium hydroxide, KOH. ठीक है, these are the few examples. Sodium hydroxide, potassium hydroxide, many more are there. These are the familiar names. Okay. Now come to the next. Acids, they are dashed in test. क्या टेस्ट होता है एसिड्स का? यस, आप लोगों ने टाइट्रेशन किए होंगे कई मरतबा, दसवीं में, ग्यारहवीं के अंदर में, ट्वेल्थ के अंदर में. डेफिनेटली वी हैव डन द टाइट्रेशंस, एंड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ टाइट्रेशन समथिंग माइट हैव इंटर्ड योर माउथ और समथिंग, सम ट्रेसेस ऑफ एसिड मस्ट हैव टच योर टंग. पीपेट में से जो हम चूस लेते हैं, चूस नहीं बोलते हैं उसको उर्दू के अंदर, दैट इज कॉल्ड, तो पिपेट से अंदर लेते वक्त वी आर नॉट दैट मच स्किल्ड. शुरू के अंदर बच्चे उतने स्किल्ड नहीं होते, उतने माहिर नहीं होते, तो कभी कभी एसिड चला जाता है, मुंह के अंदर में चला जाता है, कभी पेट के अंदर भी चला, दैट डजंट मैटर मच, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वो जो एसिड हम बनाते हैं दैट इज वेरी मच डाइल्यूट, 0.1 बनाते हैं या उससे भी कम बनाते हैं, बहुत कम कॉन्सेंट्रेशन होता है उसका. तो कैसा टेस्ट होता है उसका? Raima is also with us. Can you tell Raima? How does acid taste on our tongue? Sour, very good. Citrusy. Okay, citric acid. Citric acid, it is found in? कहाँ पर मिलता है आपको? Lemon. Lemon, lemon, very good. Lemon के अंदर पाया जाता है. So acids, they are sour in taste. Okay. वो खट्टे होते हैं टेस्ट के अंदर में. ठीक, सभी एसिड्स टेस्ट के अंदर में खट्टे होते हैं. जैसे आपने अभी बताया सिट्रिक एसिड हमने देख लिया, HCl का भी हम उसके अंदर में से, पिपेट के अंदर में से कभी खींचते वक्त अगर देख लेते हैं तो दैट इज ऑल्सो. समटाइम्स वी सफर फ्रॉम द डायरिया, कभी कभी बद हजमी हो जाती है, देन ऑल्सो वी टेक वी एक्सपीरियंस अ टेस्ट फ्रॉम द स्टमक, इजंट इट, डकार वगैरह आने लगती है. ठीक है, अपन परेशान हो जाते हैं, क्या होता है, बाइल एसिड सिक्रीशन ज्यादा हो जाता है हमारे स्टमक में, जो बाइल एसिड होता है, जो सिक्रीशन होता है दैट इज एसिडिक इन कैरेक्टर, तो उसका प्रोपोर्शन कुछ बढ़ जाता है, उसकी वजह से एसिडिटी हो जाती है. ओके, ठीक है, तो दे आर सोर इन टेस्ट, एक बात तो हो गई, क्यों खट्टे होते हैं टेस्ट के अंदर. लिटमस एस पेपर के साथ में जब हम टेस्ट करते हैं तो कैसा चेंज होता है? रेड टू ब्लू. रेड टू ब्लू और ब्लू टू रेड. Blue to red. Blue litmus paper, it will change to red. Yes, yes. Okay. Ethanol, when you add a piece of metal to that, ethanol को जब आप piece of metal add करते हैं, then it evolves certain bubbles there you will get on the side of test tube where you have added the sodium metal. There is evolution of which gas here? हाइड्रोजन गैस इज इवॉल्व्ड. ओके, हाइड्रोजन गैस का इवोल्यूशन होता है. बेस का टेस्ट कैसा होता है? बेस को हम ज्यादा टेस्ट नहीं करते हैं. बिटर. हाँ, बिटर. बिटर मीन्स कड़वा. कड़वा, कड़वा. बिटर, दे आर बिटर इन टेस्ट. दे टर्न रेड लिटमस, ओके, टू ब्लू. यस सर, रेड टू ब्लू.
एंड दे स्लिप दे आर स्लिपरी टू टच. जब हम उसको हाथ लगाते हैं दे आर स्लिपरी टू टच. वन ऑफ द एग्जांपल्स यू हैव एक्सपीरियंस्ड अ लॉट ऑफ टाइम्स दैट व्हेन यू टच टू द सोप, सोप को आप टच करते हैं यू फील स्लिपरी, इजंट इट. If you have got such type of experience in the lab or not, I don't know. You may have experienced sometimes that if you touch to sodium hydroxide solution, dilute solution of sodium hydroxide, if you touch sometime, then you will feel slippery. चिकना आपको लगता है. So these bases, they are bitter in taste. They turn red litmus to blue. दे आर स्लीपरी टू टच. जब हम हाथ लगाते हैं तो चिकना चिकना लगता है, स्लीपरी लग जाता है. ठीक है, जैसे सोप के अंदर में देखते हैं, जैसे नहाने की जो सोप है दैट इज कॉल्ड एज सोप, और जो धोते हैं दैट इज कॉल्ड एज, जिससे हम कपड़े धोते हैं व्हाट डू यू कॉल दैट? यस, बार. आप जिससे कपड़े धोते हैं उसको क्या कहते हैं? दैट इज नॉट सोप. सर उसको बार बोलते हैं शायद. हाँ, बार बोलते हैं. एडवर्टाइज के अंदर में कई मरतब आप पढ़ते हैं, कई मरतब टीवी के अंदर में, अखबारों के अंदर में, लॉट ऑफ टाइम्स वी डू नॉट केयर. इट इज कॉल्ड डिटर्जेंट्स, इजंट इट? इज इट सो? उसको डिटर्जेंट बोलते हैं, जो धोने के लिए, वॉश करने के लिए यूज करते हैं डिटर्जेंट. दैट विल कम इन थर्ड ईयर. थर्ड ईयर में डिटेल स्टडी आपको आ जाएंगे. ठीक है. So these are तो one of the content, वो जो बनाया जाता है soap, जो बनाई जाती है soap, it is prepared by alkaline hydrolysis of fat. Fat जो होता है या oil जो होता है, ठीक है, fat या oil उसको hydrolyze करते हैं हम with the help of NaOH KOH. NaOH sodium hydroxide की मदद से करते हैं या KOH की मदद से करते हैं, या कभी कभी sodium carbonate भी use कर लेते हैं हम यूनेटिव सूत्र, वो भी काम कर जाता है. वो भी बेसिक है, बेसिक इन कैरेक्टर. इसके वजह से उसके अंदर में स्लीपरी टच आ जाता है. स्लीपरी टच जो आ रहा है बिकॉज इट इज बेसिक इन नेचर. उसके अंदर में बेस, हाइड्रोलिसिस करते वक्त हमने बेस ऐड किया है, ठीक है, इसलिए वो स्लीपरी बन जा रहा है. ठीक है, कम टू नेक्स्ट. सो दिस एसिड्स आर सोर इन टेस्ट, दे टर्न ब्लू लिटमस टू रेड. They evolve hydrogen gas on reacting with metals. Bases, they are bitter in taste. They turn red litmus to blue one. Okay, they are slippery to touch. Now this is very basic concept of acids and bases, which was very primitive. This is the primary idea regarding acids and bases. So concepts of acids and bases, they are developed from time to time. So one of the important concept is Arrhenius theory of acids and bases. This is very simple theory. According to theory, any substance when dissolved in water, if that substance when dissolved in water, if it gives, it releases hydrogen ion, that is H plus ions, it will be called as acid. Okay, any substance which when dissolved in water gives H plus ions, that is called as protons. H plus ions are called as protons. They are called as acids. ठीक है, कोई भी substance हो जब water के अंदर आप dissolve कर रहे हो, dissolve करने के बाद वो release करता है, क्या release करता है? H plus ion. ठीक है, उसको आप क्या कहते हो? Acid कहते हो. ठीक है, जैसे ये acid लिया हमने, H plus water के अंदर में dissolve किया है. So what happened here, this HA has donated H plus ion proton to water molecule and it led to formation of hydronium ion. Okay, this is called as hydronium ion. So acid is a substance that ionizes partially or completely. Thoda sa bhi ho sakta hai aur completely bhi ho sakta hai. That depends upon nature of that acid. Agar pura acid, pura कंप्लीट आयनाइजेशन होता है दैट विल बी स्ट्रॉन्ग एसिड, अगर पार्शियल होता है दैट विल बी वीक एसिड. ओके, तो ऐसा सब्सटेंस जो वाटर के अंदर में डिसॉल्व करने के बाद प्रोटॉन्स देता है, H+ आयन देता है, दैट इज कॉल्ड एज एसिड.
क्या करता है वो हाइड्रोजन आयन जो लिबरेट होते हैं रिलीज होते हैं दे कंबाइन विथ वाटर मॉलिक्यूल दिस वाटर विच एसोसिएट विच कंबाइंस विथ सॉल्वेंट व्हाट इज द सॉल्वेंट वाटर हियर टू गिव हाइड्रोनियम आयन एच प्लस आयन यू आर गेटिंग दिस कॉन्सेप्ट ना हेलो आर यू गेटिंग यस सर ठीक ठीक है इस तरह से एसिड के बारे में एसिड कोई भी सब्सटेंस व्हेन इट इज डिसॉल्व इन वाटर इफ इट रिलीजेस इट गिव्स इट डोनेट्स हाइड्रोजन आयंस इट विल बी कॉल्ड एज एसिड ओके दिस इज अ सिंपल कॉन्सेप्ट कोई भी सब्सटेंस जैसे HCl हो HNO3 हो H2SO4 हो जब हम वाटर के अंदर में यहां पर ऐड करेंगे तो H+ आयन ये लिबरेट करेंगे यहां से और ये H+ आयन कंबाइन होंगे H2O के साथ में और हाइड्रोनियम आयन फॉर्म होगा ठीक है नाउ बेस व्हाट इज बेस अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी बेस इज एनी सब्सटेंस व्हिच व्हेन डिसॉल्व इन वाटर इट गिव्स OH- आयंस कोई भी सब्सटेंस जो वाटर के अंदर भी डिसॉल्व करने के बाद OH- आयंस देता है ठीक है That will called as a base. जैसे बताया है यहाँ पर B plus H2O, BH plus plus OH minus है, ठीक है? कोई भी substance जैसे NaOH ले रहे हैं, ठीक है? If you are taking NaOH, then water के अंदर में dissolve कर रहे तो Na plus और OH minus form हो जाएंगे, ठीक है? तो base क्या है? Any substance which liberates, which releases or which gives OH minus ions when dissolved in water. बहुत सिंपल डेफिनेशन है इसकी ठीक है और एसिड क्या है यस व्हाट इज एसिड व्हाट इज द एसिड अकॉर्डिंग टू अरेंज कॉन्सेप्ट व्हेन डिसॉल्व विद वाटर इट गिव्स H+ आयन हां वेरी गुड H+ आयंस ठीक और बेस क्या देता है OH minus. Okay, very good. Okay, come to next. Now, let us study some of the examples. HCl, आपके stomach में अंदर जो release होता है, bile acid जो है हमारा stomach के अंदर जो release होता है, one of the important component is HCl. H2SO4, HNO3, ये सब substances क्या होते हैं जब water के अंदर में dissolve करते हैं तो H+ is already there. They liberate, they release H+ ions. This is acetic acid, which is found in vinegar. Okay? This is oxalic acid. H2C2O4 means COH-COH. Upar ek COH attach hua hai, aur niche ek COH attach hua hai. That is called as oxalic acid. Jo titration wagara ke andar mein aap istemal karte hain. Physical chemistry ke andar mein. Okay? Arrhenius bases. NaOH. Okay? Sodium hydroxide. Potassium hydroxide. Ammonium hydroxide. Okay? So, Now come to the concept of neutralization. What is neutralization? So according to this theory, acid is a substance which donates H plus. Okay? And base is a substance which donates OH minus ion. So according to this theory, neutralization is a process of combination of H plus ion from acid and OH minus ion from base. Leading to the formation of water molecule. Okay. Three things are there. Acids, definition of acids. ठीक है? Definition of base. Acid की definition दीजिए. उसके example बताइए. Base की definition दीजिए. उसके example बता दी. और तीसरी चीज क्या है? Neutralization. What is neutralization according to this theory? According to this theory, neutralization is a combination of H plus ion from acid and OH ion from base leading to the formation of water molecule. Okay. Now, again, some sort of repetition is there. According to this concept, any substance, hydrogen containing compound which gives H plus ions in aqueous solution. Aqueous solution means? Yes. Aqueous solution. Water solution. Solution which is prepared in water. It is called as aqueous solution. Okay. And base is a
substance which gives OH minus ion in aqueous solution. Thus, HCl is acid and NaOH is a base. Here, HCl. What does it give? It gives H plus ion, Cl minus ion. NaOH, when dissolved in water, it gives Na plus and OH minus ion. Okay. And neutralizing, this is the neutralization process. And the process, neutralization process can be represented by reaction combination of H plus ion and OH minus ion to form H2O. Okay. What are the advantages or utility, applicability of this concept? कहां कहां पर इस्तेमाल होता है ये कंसेप्ट? सो सिंस द रिएक्शन रिप्रेजेंटिंग न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस इन्वॉल्व द कॉम्बिनेशन ऑफ एच प्लस एंड एच माइनस आयंस, द अप्रोक्सिमेटली कांस्टेंट मोलर हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन वुड बी एक्सपेक्टेड. ठीक है, इसमें क्या बताया जा रहा है? न्यूट्रलाइजेशन क्या है? एच सी एल में से एच प्लस और OH माइनस में OH फ्रॉम NaOH दोनों कंबाइन होते हैं, और कंबाइन होने के बाद क्या होता है? देर इज इवोल्यूशन ऑफ द हीट. ठीक है, इवोल्यूशन ऑफ हीट. जब HCl और NaOH आप मिक्स करते हो, देन यू विल फाइंड दैट देर इज राइज इन द टेम्परेचर. वॉट एवर राइज इन द टेम्परेचर, वॉट एवर हीट इज इवॉल्व, इट इज कॉल्ड हीट न्यूट्रलाइजेशन. ठीक है, तो सिंस the reaction represents neutralization process is the combination of H plus and OH minus ions, the constant molar heat of neutralization would be expected. ठीक है, mole heat of neutralization is expected here, expect की जाती है, क्योंकि HCl का temperature कम है, NaOH का temperature कम है, लेकिन जब हम दोनों को add करते हैं तो evolution of heat is there, exothermic reaction होती है, इवोल्यूशन ऑफ हीट होती है. जो भी बीकर के अंदर में आप रिएक्शन कर रहे हो, टेस्ट ट्यूब के अंदर में कर रहे हो, तो थोड़ी सी गर्म हो जाती है, हॉट हो जाती है, वार्म हो जाती है. ठीक है, तो ये कंसेप्ट यहाँ पर इस तरह से समझाया गया है कि इसमें क्या होता है, एच प्लस आयन आता है एसिड से, बेस से OH माइनस आयन आता है, और दोनों कंबाइन होकर वाटर मॉलिक्यूल फॉर्म होता है. इसलिए यहाँ पर हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन एक्सपेक्ट है, यहाँ पर एक्सपेक्टेड है. ठीक है, आ रहा है समझ में? Constant heat of neutralization of strong acid by strong base is easily, readily means easily understandable in this, in terms of this concept. ठीक है, constant heat of neutralization of strong acid. HCl क्या है? Strong acid. NaOH क्या है? Strong base. ठीक है, NaOH strong acid और strong base जब mix कर रहे हैं तो इससे जो heat of neutralization evolve हो रही है, ये समझने से बहुत आसान है. ठीक है, इतना ही जुमला आप लिख दे रहे हैं. The constant heat of neutralization of a strong acid by a strong base is easily, readily means easily explained by means of this concept. ठीक है, this concept has offered a means of correlating catalytic behavior with the concentration of H plus ion. How that H plus ion it acts as a catalyst, it is explained by means of this theory. H plus ion जो है वो किस तरह से catalytic role play करता है, ठीक है, वो एक्सप्लेन करने का काम ये थ्योरी करती है. ठीक है, व्हाट आर द लिमिटेशंस और डिसएडवांटेजेस रिलेटेड टू दिस थ्योरी? अकॉर्डिंग टू दिस कॉन्सेप्ट, वन ऑफ द इंपॉर्टेंट थिंग इज देयर, दिस थ्योरी इज लिमिटेड टू एक्वस सॉल्यूशंस ओनली. ठीक है, ये थ्योरी कहां तक महदूद है? रिस्ट्रिक्टेड है एक्वस सॉल्यूशंस तक. अगर एक्वस सॉल्यूशन के बाहर जाकर आप किसी कंपाउंड को डिफाइन करना चाह रहे हो, विद इट इज एसिड और बेस, सो इट कैन नॉट डिफाइन. ये थ्योरी कुछ नहीं कह पाएगी वेदर इट इज एसिड और बेस. ठीक है, ये सीरियस डिसएडवांटेज. इट कैन नॉट अकाउंट, इट कैन नॉट एक्सप्लेन द एसिडिंग इन बेसिक कैरेक्टर ऑफ द मटेरियल्स इन नॉन एक्वस सॉल्वेंट्स. वाटर को हट करके जो सॉल्वेंट्स है उनकी भी एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे. ठीक है, नॉन एक्वस सॉल्वेंट से नहीं, अदर देन सॉल्वेंट्स, जैसे अमोनियम नाइट्रेट इन लिक्विड अमोनिया, इट एक्ट्स एज एसिड. तो ये एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे क्यों एसिडिक बिहेवियर है इसका. दाउ इट डज नॉट कंटेन एच प्लस आयन, इसमें कोई एच प्लस आयन नहीं है, दिख रहा है आपको? कहीं भी एच प्लस आयन नहीं है अमोनियम नाइट्रेट में, लेकिन इसका बिहेवियर कैसे? एसिडिक बिहेवियर, लेकिन नॉन एक्वस सॉल्वेंट में. ठीक है, सॉल्वेंट कौन सा यूज कर? लिक्विड अमोनिया.
लिक्विड अमोनिया सॉल्वेंट के अंदर में अमोनियम नाइट्रेट देख रहे हैं, इसका बिहेवियर एसिडिक है, तो दिस कैन नॉट एक्सप्लेन दिस. सिमिलरली मेनी ऑर्गेनिक मटेरियल्स एंड NH3 विच डू नॉट हैव OH माइनस आयंस. बहुत सारे ऑर्गेनिक मटेरियल्स हैं, जैसे पिरिडिन ले लो आप, अमाइंस ले लो आप, ठीक है, अमाइंस ले रहे तो अमाइंस के अंदर NH2 ग्रुप है, इट डज नॉट कंटेन ऑन एनी OH माइनस आयन, देन हाउ कैन एक्सप्लेन. सिमिलरली मेनी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स एंड NH3 डू नॉट हैव OH माइनस आयंस एट ऑल, एक्चुअली दे शो बेसिक बिहेवियर, ठीक है. सो दिस थ्योरी कैन नॉट एक्सप्लेन एसिडिक एंड बेसिक बिहेवियर ऑफ सब्सटेंसेस और मटेरियल इन नॉन एक्वस सॉल्वेंट्स, इन सॉल्वेंट्स अदर देन वाटर. एक एग्जाम्पल भी लीजिए तो बस सफिशियंट है, जैसे अमोनियम नाइट्रेट इन लिक्विड अमोनियम या ऑर्गेनिक मटेरियल्स एंड NH3 यू डू नॉट हैव OH माइनस आयन बट दे शो बेसिक कैरेक्टर, ठीक है. सो अकॉर्डिंग टू दिस कंसेप्ट HCl इज रिगार्डेड एज एसिड only when dissolved in H2O and not in some other solvent such as benzene or when exist in gaseous form, ठीक है. HCl कब एसिड कह सकते हो, जब वाटर के अंदर में डिजोल्व करेंगे, ठीक है. वो गैस गैसियस स्टेट के अंदर भी एसिडिक बिहेवियर बताता है, ठीक है. सो दिस थ्योरी विल नॉट एक्सप्लेन. फिर उसके बाद रिगार्डेड एज एसिड ओनली व्हेन डिजोल्व इन वाटर एंड नॉट इन अदर सॉल्वेंट सच एज बेंजीन. बेंजीन के अंदर डिजोल्व कर रहे हैं तो व्हाट विल हैपन, व्हिच टाइप ऑफ बिहेवियर इज देयर, सो दैट विल नॉट बी एक्सप्लेन बाय दिस थ्योरी. सो सीरियस डिसएडवांटेज ऑफ दिस थ्योरी इज दैट दिस इज रिस्ट्रिक्टेड टू अप टू एक्वस सॉल्यूशंस ओनली. वाटर के अंदर में सॉल्यूशन उसके हद तक इसका एक्सप्लेनेशन है, आगे जाकर ये कुछ एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाएंगे. सो न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस इज लिमिटेड टू दोज रिएक्शंस which can occur in aqueous solutions only, ठीक है. वाटर के अंदर में जो भी न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस हो रहे हैं वो समझाने का काम ये थ्योरी करेंगे, आगे तो ये थ्योरी चलती नहीं है. although reactions involving salt formation occur in many other solvents and even in absence of solvent, ठीक है. salt formation जो होता है ये बहुत सारे other दूसरे solvent में भी होता है, न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस दूसरे solvent में भी होती है other than water और इवन इन द एब्सेंस ऑफ सॉल्वेंट. सॉल्वेंट के बगैर भी कभी कभी न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस हो जाती है. तो दिस थ्योरी कैन नॉट एक्सप्लेन दिस, क्योंकि दिस थ्योरी इज रिस्ट्रिक्टेड अप टू वाटर ओनली एक्वस सॉल्यूशन. तो कम टू नेक्स्ट. सो न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस इज लिमिटेड टू दोज रिएक्शंस व्हिच ऑकर इन वाटर ओनली, ऑल्दो देयर आर मेनी रिएक्शंस, ठीक है, मेनी सॉल्ट फॉर्मेशन, देयर आर मेनी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन विच ऑकर इन अदर सॉल्वेंट्स. न्यूट्रलाइजेशन से ही साल्ट फॉर्म होता है. साल्ट किस तरह से फॉर्म होता है, एसिड और बेस दोनों के अंदर रिएक्शन हो जाती है और साल्ट और वाटर ये दो चीजें फॉर्म हो जाती है. तो साल्ट इस तरह से बहुत सारे प्रोसेस के अंदर में अदर देन वाटर सॉल्वेंट भी अगर लेते हैं तो वहां पर भी साल्ट फॉर्मेशन होता है, न्यूट्रलाइजेशन होता है, लेकिन इस तरह का एक्सप्लेनेशन ये थ्योरी अरेनियस थ्योरी आपको नहीं देती, ठीक है. It cannot explain the acidic character of certain salts such as AlCl3 in aqueous solution. Aluminum chloride, ठीक है, in aqueous solution, it acts as a, it shows acidic character. AlCl3 does not contain in H plus ion. Then how will it will act as acidic? So this cannot be explained by means of this theory. ये भी ये थ्योरी एक्सप्लेन नहीं कर पाती है. नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, आई विल नॉट गो इन मच डिटेल ऑफ दिस कॉन्सेप्ट, इसको थोड़ा सा हम टच करते हुए चले जाएंगे, ठीक है. लॉरेंट ब्रॉन्सेट कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है. प्रोटॉन डोनर, इसका इसके अंदर में ये कहना है कि कोई भी सब्सटेंस हो जो प्रोटॉन डोनेट करता है, एसिड इज ए प्रोटॉन डोनर एंड बेस इज ए प्रोटॉन एक्सेप्टर. इन शॉर्ट देखिए यहां पर, एन एसिड इज ए प्रोटॉन डोनर, जो प्रोटॉन डोनेट करता है वो एसिड, एंड बेस इज ए प्रोटॉन एक्सेप्टर. इतना सिंपल कॉन्सेप्ट. थ्योरी वॉज प्रपोज बाय लॉरेंट ब्रॉन्स्टेड इन 1923 इंडिपेंडेंटली बाय बोथ ऑफ देम.
to propose a more generalized definition of acids and bases. Generalize करने के लिए, जैसा कि हमने देखा acid Arrhenius concept, ये सिर्फ water के हद तक restricted है, उसके आगे जाकर के explain नहीं कर पाता है. So according to them, an acid is defined as any hydrogen containing material, molecule or cation or any anion that releases proton to any other substance, means which donate proton to other substance. ठीक है, and base is any substance that can accept a proton from any other substance. ठीक आ रहा है समझ में? एसिड क्या करता है? प्रोटॉन डोनर है, प्रोटॉन डोनेट करता है. ठीक है, कैटायन हो सकता है ना, ये सब याद रखने की जरूरत नहीं, सिंपली इतना याद रखो आप, इट इज एनी सब्सटेंस व्हिच इज प्रोटॉन डोनर एंड बेस इज अ प्रोटॉन एक्सेप्टर. ठीक है, ये देख रहे हैं आप, ब्रोंस्टेड एसिड HCl, H प्लस और ये Cl माइनस, ये डोनेट कर रहा है प्रोटॉन, देयरफॉर इट इज एसिड. ठीक है, ये बेस क्या कर रहा है, डोनेट, ये एक्सेप्ट कर रहा है, H प्लस एक्सेप्ट कर रहा है. ठीक है, ये बेस हो गए, आ रहे समझ में? ये थोड़ा सा हार्ड बताया है, मैं सिंपल इसमें बता देता हूं, ये पिरिडीन है, H प्लस, ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म होगा, पी वाई स्टैंड फॉर पिरिडीन मॉलिक्यूल. ओके, देखिए यहां पर सिंपल इसमें बताया गया है, HCl लिया आपने, HCl प्लस H2O इक्विलिब्रियम, H3O प्लस Cl माइनस. ठीक है, ये ऊपर का आप भूल जाइए, अभी ऊपर का आप कुछ देखिए मां, पहले भी देखिए, देखिए अपने वाटर के अंदर में HCl, HCl और प्लस H2O, दिस इज हाइड्रोनियम आयन और Cl माइनस. ठीक है, तो HCl ने क्या करा, यहां पर H प्लस डोनेट किया. ठीक है, HCl ने क्या किया, H प्लस डोनेट किया और ये हाइड्रोनियम आयन बना है. ठीक है, इन दिस रिएक्शन HCl डोनेटेड ए प्रोटॉन टू वाटर एंड देयरफॉर इट इज एन एसिड. आ रहा है समझ में? ये क्या हो गया, एसिड हो गया. क्यों हो गया, इसने H प्लस आयन रिलीज किया. ठीक है, ऑन द अदर हैंड दिस H2O इट हैज एक्सेप्टेड ए प्रोटॉन फ्रॉम HCl. H2O ने क्या किया, प्रोटॉन एक्सेप्ट किया, कहां से, HCl से, और हाइड्रोनियम आयन बना. ठीक है, देयरफॉर इट विल बी ट्रीटेड एज बेस, इट विल बी कॉल्ड एज बेस. ठीक है, आया समझ में? आ रहा है समझ में? रिवर्स रिएक्शन, रिवर्स रिएक्शन के अंदर में आप देख रहे हो, ये बैकवर्ड रिएक्शन, फॉरवर्ड हो गई, बैकवर्ड के अंदर में देख रहे हैं. क्या दिखता है आपको, H3O प्लस में. ठीक है, बैकवर्ड रिएक्शन देखिए, अब यहां पर कौन डोनेट कर रहा है, ये प्रोडक्ट है हमारे. ठीक है, यहां पर कौन क्या डोनेट कर रहा है बताइए, ये डिस्क्रिप्शन मत देखिए, ये बताइए रिएक्शन देखिए, H3O प्लस, ये हाइड्रोनियम आयन है, Cl माइनस, डोनर कौन है, एक्सेप्टर कौन है? यस सर, डोनर Cl और एक्सेप्टर, ये भूल जाइए, भूल जाइए, ये फॉरवर्ड रिएक्शन भूल जाइए, ये बैकवर्ड रिएक्शन की तरफ देख रहे हैं, H3O प्लस Cl माइनस, प्रोडक्ट हमारे H2O और H प्लस HCl, ये प्रोडक्ट. तो ये रिएक्शन में आप बताइए डोनर कौन है, प्रोटॉन डोनर कौन है, H3O प्लस, एग्जैक्टली. ठीक है, ये प्रोटॉन डोनेट कर रहा है. ठीक है, ये प्रोटॉन डोनेट कर रहा है, इसलिए ये एसिड हो गया. ठीक है, एसिड, और Cl माइनस क्या कर रहा है, एक्सेप्ट कर रहा है, सो इट विल बी बेस. ठीक है, आ गया समझ? प्लस और माइनस पे से भी बोल सकते ना, प्लस जहां पे रहेगा और डोनर Cl माइनस है तो एक्सेप्टर. हाँ एग्जैक्टली, नहीं लेकिन देखिए प्रोटॉन डोनेट कर रहा है. ठीक है, प्रोटॉन डोनेट करने के बाद ये न्यूट्रल बन जाएगा. ठीक है, ये प्रोटॉन डोनेट कर रहा है इसलिए यहां पर न्यूट्रल बन रहा है, ये प्रोटॉन एक्सेप्ट कर रहा है, ये भी जाकर आगे न्यूट्रल बन जा रहा है इससे. ठीक है, तो ये डोनर है, तो ये एसिड हो गया अभी, और ये एक्सेप्टर, ये बेस हो गया. ठीक है, यस सर. सो ऐसे एसिड बेस पेयर्स
थोड़ा सा टाइम है. तो मेंबर ऑफ एसिड एंड बेस विच कैन बी फॉर्म फ्रॉम इच अदर बाय द गेन और लॉस ऑफ प्रोटॉन दे आर कॉल्ड एज कंजुगेट एसिड बेस पेयर. ऐसे एसिड और बेस के पेयर जो एक दूसरे से फॉर्म हो सकते हैं. कैसे फॉर्म हो सकते हैं? बाय लॉस और गेन ऑफ प्रोटॉन. ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं? कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर. यहां पर देख रहे हैं आप HCl और Cl माइनस. HCl क्या है? एसिड है. ठीक है, और Cl क्या है? बेस है. ठीक है, बेस ये क्या करता है? प्रोटॉन एक्सेप्ट करता है. ठीक है, तो ये कॉन्जुगेट एसिड हो गया और उसका बेस Cl माइनस. अरे समझ में. और H3O प्लस ये क्या हो गया? एसिड. ठीक है, ये प्रोटॉन डोनर है. ऊपर की रिएक्शन देखिए. ठीक है, इसने डोनेट किया है प्रोटॉन इसको. ठीक है, यहां पर देखिए ये एसिड डोनर है HCl, इसने डोनेट किया है. तो ये कॉन्जुगेट एसिड बन गया. ठीक है, इसकी बेस पेयर कौन सी है? ये कॉन्जुगेट बेस पेयर ये. ठीक है, ये एसिड, इसकी बेस पेयर ये होगी. आ रहा है समझ में? आ रहा है क्या समझ में? हाँ जी yes? सर. हाँ ठीक है. अब ये दो एक दूसरे से कैसे फॉर्म हो रहे हैं? एक प्रोटॉन को आप लॉस कीजिए, सीएल फॉर्म हो गए. म्यूचुअल, दे आर फॉर्म बाय म्यूचुअल लॉस और गेन ऑफ प्रोटॉन. सो इट इज कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर. दूसरी एसिड बेस पेयर कौन सी है? H2O H3O प्लस. ठीक है, H2O और H3O प्लस. ठीक है, H2O क्या है? ये फॉरवर्ड रिएक्शन के अंदर में इसका रोल क्या है? एसिड है या बेस? बेस. वेरी गुड, बेस हो गया, कॉन्जुगेट बेस हो गया. अब उसका कॉन्जुगेट एसिड कौन है? H3O. यस, HCl. नहीं नहीं, H3O प्लस. H3O प्लस. आए समझ में? यस. ठीक है, तो ऐसे एसिड बेस पेयर विच आर फॉर्म फ्रॉम इच अदर बाय म्यूचुअल लॉस और गेन ऑफ प्रोटॉन. ऐसे एसिड बेस पेयर जो एक दूसरे से फॉर्म होते हैं. कैसे? बाय आइदर लॉस और गेन ऑफ प्रोटॉन. लॉस भी हो सकता है, गेन भी हो सकता है. सो सच टाइप ऑफ एसिड बेस पेयर दे आर कॉल्ड इज कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर. ओके, सो इन टूडेज मीटिंग आई विल लाइक टू स्टॉप हियर. इफ यू हैव एनी डिफिकल्टी यू मे आस्क. नो सर. प्रैक्टिकल के ये जो भेजा है मैंने, क्रिस्टलाइजेशन वगैरह का देख लिया आप लोगों ने? यूट्यूब भेजिए कल मैंने, और क्रिस्टलाइजेशन वगैरह किस तरह से किया जाता है. यस? नहीं सर, अभी नहीं. देखिए क्रिस्टलाइजेशन वगैरह किस तरह से किया जाता है, तो उसको आप अच्छी तरह से देखिए और समझिए उस प्रोसेस. ठीक है जी सर. प्रैक्टिकल के अभी वो पीडीएफ भेजना बाकी है, पीडीएफ में भेजता हूँ आप लोगों को. ठीक, एक प्रैक्टिकल तो हुआ ऑफलाइन के अंदर, एक में हुआ है, और ये एक ऐसे दो प्रैक्टिकल हो जाते हैं. दोनों के पीडीएफ आपको शेयर कर दिए जाएंगे. और क्वेश्चन आपको, क्वेश्चन पेपर भी आपको डाले गए, छोटे छोटे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपको, तो आप उसका आंसर देते चलिए. ठीक है सर. ठीक है, अस्सलाम वालेकुम.